जापान में लोग बारिश के पानी के लिए पाइप की जगह चेन क्यों लगाते हैं? कई लोगों को लगता है कि ये पाइप से ज्यादा अच्छा पानी निकालती है, लेकिन असली वजह कुछ और है। दरअसल रेन चेन में छोटे छोटे छेद होते हैं, इसीलिए ये पाइप से जल्दी जाम भी हो सकती है। लेकिन फिर भी जापान में इनका इस्तेमाल 400 साल से किया जा रहा है। इन्हें लगाना पाइप से आसान होता है और कम औजारों में काम हो जाता है, लेकिन लोग आज भी इन्हें सिर्फ आसानी की वजह से नहीं लगाते, बल्कि जब बारिश का पानी इन चेन से नीचे गिरता है तो प्यारी सी आवाज आती है और ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगती है। साथ ही ठंडे इलाकों में ये ज्यादा फायदेमंद होती है।